नाजरीन कराम, दुनिया भर में अलग अलग ज़बानें बोली जाती हैं और बोलने वालों की अपनी ज़बानों के साथ एक ख़ास किस्म की हमदर्दी होती है। मैं जम्मू में मौजूद हूं और आपको बताना चाहूंगा बहू प्लाजा के अंदर डुगर दी मानिता यानी कि डोगरी कल्चर, डोगरी टैलेंट, डोगरी ज़ुबान को फ़रोग देने के लिए डुगर दी मानिता का प्रोग्राम जो है कई बरसों से चलाया जा रहा है, जहाँ पर इस वक्त आप देख सकते हैं यहाँ पर डोगरी ज़बान के अंदर जो है गाने, संगीतकारी व दीगर आइटम्स जो हैं वो पेश की जा रही हैं। डुगर दी मानिता के प्रोग्राम के तहत डोगरी ज़बान को ख़ास तौर पे किस किस तरीके से प्रमोट किया जा रहा है और यहाँ से निकला हुआ टैलेंट कैसे खूबी किस खूबी से आगे जा रहा है, नाजरीन आइए हमारे साथ रहिएगा। आसमान न्यूज़ नेटवर्क में लतीफ़ रज़ा आपको दिखाएगा आज के इस प्रोग्राम के अहम मनाजर। सबके लिए बहुत ही गर्व की बात है कि हम डुगर दामान में हमारी जम्मू कश्मीर की बच्ची शीतल देवी को सेलिब्रेट कर रहे हैं आज। तालियां प्लीज रुकनी नहीं चाहिए ताकि ये आवाज उसके पेरेंट्स के साथ उस तक पहुंचे कि हाँ मेरे अपने लोग मुझे सेलिब्रेट कर रहे हैं उस नाम और उस मान के लिए जो वो पूरे विश्व भर में हमारा परचम लहरा कर आई है। जोरदार तालियां शीतल देवी उसके पेरेंट्स के लिए। पहला नाम मैं लेना चाहूंगी महुआ गुप्ता जी। बड़े बड़े मुकामों तक इसे प्रमोट किया जा रहा है, खासतौर पे ये प्रोग्राम आपको बताते चलें कि भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की जानिब से यहाँ पे किया गया है। डोगरी आर्ट कल्चर ते लैंग्वेज की प्रमोट बखरे बखरे तरीके करने करा दें, सोसाइटी च एक नवा परचम क्रिएट करने की कोशिश करा दें। मी लगता है कि सानू लोकें गी घर विच जड़ी मर्जी लैंग्वेज बोलचे पर अपने बच्चियां कन्नै डोगरी जरूर बोलनी चाहिए जड़ी साड़ी मात्र भाषा है। ये आज जो प्रोग्राम है जिहड़ा प्रोग्राम है ये डुगर दी शान प्रोग्राम जिहड़ा है असें रखे दा है भारतीय जनता युवा मोर्चा की तरफ तों और बड़ी खुशी की गल है क्योंकि इसी दिन 22 तरीक ही साढ़े जे डोगरी जी है इसी मान्यता मिली ही भाषाई तो बड़ी साढ़े खुशी की गल है और अज पूरा जम्मू जोड़ा है इतने साढ़े डोगरे भ्रा सा इतने आइए कन्ने मिलिए जोड़ा है अपना वो करा दे बड़ी खुशी की गल है। काफ़ी दूर से जम्मू कश्मीर से अलग अलग इलाकों से जो है सिंगर्स आए हैं और डोगरी बोलने वाले डोगरी गाने वाले लोग जो हैं वो यहाँ पे मौजूद